अस्सलाम वालेकुम जी, क्या हाल है सब दोस्तों भाइयों को। उम्मीद करते हैं खैर खैरियत से होंगे। तो बिस्मिल्लाह पढ़ के आज का व्लॉग शुरू करते हैं। आज हम आए हैं वेलिंगा रेलवे स्टेशन में। तो ट्रेन वगैरह आई हुई है, अभी आपको सारे सीन वगैरह दिखाते हैं। ट्रेन कैसे मुड़ती है, इंजन इसका कैसे मुड़ता है, उधर आगे से मुड़ती है, आप उधर आगे से दिखाएँ। ट्रेन उधर से मुड़ती है, तो चलते हैं, चल के आगे भी आपको सीन दिखाते हैं। तो मिलते हैं आगे चलते। और अगर तुम लोग नए हो तो सब्सक्राइब करो, वो जो लाल वाला बटन है उस पर फूट फेंक के मारो या फिर मोमबत्ती, मुझे नहीं पता, बस क्लिक हो जाना चाहिए। इंजन मेरा अभी आया, आगे से टर्न करके अभी इसके साथ अटैच होगा। इधर अंदर सामने से टिकट की बुकिंग होती है कराची वगैरह की। यहाँ से ट्रैक वगैरह का लॉक वगैरह खुलता है, जिससे इंजन, ट्रेन का इंजन एक ट्रैक से दूसरे ट्रैक पे होता है। ये हवेलियाँ रेलवे स्टेशन की एंट्रेंस है और यहाँ से ये रास्ता सीधा हवेलियाँ बाज़ार की तरफ जाता है। ये भी इंजन वगैरह है, अभी आपको चल के आगे सीन दिखाते हैं ट्रैक पे चढ़ के कैसे टर्न करता है। इंजन आके इस ट्रैक पे खड़ा होता है, इसके नीचे टायर लगे होते हैं। ये टायर पे से वो 2-3 बंदे इसको पुश करते हैं तो ऐसे टर्न करता जाता है। जो फ्रंट वाली साइड है वो बैक की तरफ चली जाती है, बैक वाली जो है वो फ्रंट पे आ जाती है। इधर ही स्टेशन के साथ थोड़ा सा फासले पे ये जगह है। कुछ लोग इधर आए भी होंगे, कुछ नहीं भी आए होंगे। नीचे टायर लगे हुए, बस को हल्का सा पुश करते जाते हैं, ये सारा प्रेस हो के आगे चला जाता है। जैसे मौत का कुआं नहीं होता, उस टाइप पे बना हुआ है। इधर से इसका लॉक वगैरह ओपन होता है। जब पहले आकर ट्रैक पे इंजन खड़ा होता है तो इसका लॉक लग जाता है। जब जाने के लिए रेडी होता है तो लॉक ओपन हो जाता है। तो इंजन वगैरह आपने देखा, डब्बा वगैरह मोड़ा चला गया। तो इधर ही करते हैं आज की इस वीडियो का एंड। उम्मीद है आपको हमारी आज की वीडियो पसंद आई होगी। अगर आपकी वीडियो पसंद आई है तो चैनल को सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक कर दें। तो मिलते हैं किसी नेक्स्ट व्लॉग में, तब तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़। खत्म, बाय बाय, टाटा, गुड बाय, गया।